और ये हम लौंडों को छींकते देख लो, हम आदमियों को। हमारी छींक नहीं होती, हमारा परफॉर्मेंस होता है। देखे कभी किसी अंकल को? हरिओम माता रानी रक्षा करे। क्या परफॉर्मेंस अंकल, आप मुंबई आ रहे हैं? रेमो सर ने स्टैंडिंग ओवेशन दिया अंकल आपको। गीता माँ भी कुछ कहना चाहेंगे आपके इस परफॉर्मेंस पे? गीता माँ फुल सेंटी हो रही है। मैं 20 साल से इस फील्ड में हूं, मैंने बहुत चीखें देखी, कुछ तो मैंने कोरियोग्राफ भी करी है, पर आज पहली बार है जब मेरी आंख में आंसू और मेरे मुंह पे थूक दोनों एक साथ। योर परफॉर्मेंस हैज टच्ड मी लिटरली। ये देखिए आप, कम ऑन गिव मी अ हग। आप गीता के परवाने हैं।